अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा से आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, अभी असर की नमाज अदा हुई है और अभी मैं बाहर निकल रहा हूँ मस्जिद से। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ एक बहुत ही तारीख़ी मस्जिद जो मस्जिद नबवी के करीब ही है, ज़्यादा दूर नहीं है, मस्जिद गमामा। तो बस अभी थोड़ी देर में मैं बाहर निकल रहा हूँ और फिर चलते हैं मस्जिद गमामा की जानिब। ये नमाज़ों का टाइम टेबल है, इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड लगा हुआ यहाँ पे। रौनकें लगी हुई हैं जी मस्जिद नबी में माशाअल्लाह। दुनिया भर से जो उम्रा ज़ायरीन आए हुए हैं, हाज़री पेश कर रहे हैं, दुरूद व सलाम पेश कर रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में। ये बाहर से इनके मनाजिर हैं। अब तो बहुत आसानी हो गई है, यहाँ पर जो है ये ऊपर ऑटोमेटिक छतरियाँ जो हैं वो नस्ब हो गई हैं, काफ़ी अरसे से हो गई हैं। शुरू में ये ऐसे नहीं था, सख्त धूप होती थी यहाँ पर, लेकिन अब काफ़ी आसानी है। और बाहर भी ये कारपेट वगैरह नमाज के लिए बिछा दिए गए। मर्दों और औरतों के लिए अलग अलग जो है ये कारपेट बिछे हुए हैं नमाज के लिए। और साइन बोर्ड्स भी अवेज़ा हैं, जगह जगह हदायत दी गई हैं कि औरतों का रास्ता इस तरफ है, मर्दों का रास्ता इस तरफ है। और जहाँ पर टॉयलेट्स और वाशरूम हैं वो भी बेशुमार हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जगह जगह ये नंबर लगे हुए हैं। औरतों और मर्दों के अलग अलग वज़ू खाने हैं और वज़ू खानों में जो हैं वो 1, 2, 3 मंजिलें हैं। तो आप नीचे बेसमेंट में 3 मंजिल तक नीचे जाके वज़ू वगैरह कर सकते हैं। ये 318 नंबर गेट से मैं बाहर निकलूँगा और यहाँ से फिर लेफ़्ट साइड पर है मस्जिद गमामा। मस्जिद गमामा की तारीख़ ये है कि जब बारिशें नहीं होती थी तो कहत था, खुशकसाली थी, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इस्तिस्का अदा करने के लिए यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे। और जैसे ही यहाँ पर नमाज अदा की थी, या उससे पहले ही बादल का जो टुकड़ा है एक, वो ऊपर आ गया जहाँ पर नमाज अदा कर रहे थे। तो गमामा का जो मतलब ही है बादल का टुकड़ा। चल के देखते हैं। यहाँ से नज़र आ रही है मस्जिद गमामा, उसके पास चलते हैं। ये है मस्जिद गमामा, जो बाउंड्री वाल है उससे बाहर की जानिब है। जो मस्जिद नबी की अभी फ़िलहाल की जो बाउंड्री वाल है उससे बाहर है। चलिए जी मज़ीद आगे चलते हैं। ये मनाज़र आपको मदीना शरीफ में जगह जगह नज़र आएंगे कबूतरों के। बहुत ही खूबसूरत ग्रे और ग्रीन और वाइट कलर के कबूतर। कार पार्किंग। माशाल्लाह बड़े बड़े गुंबद हैं और गुंबद के ऊपर जो हैं कबूतर जो हैं वो बैठे हुए हैं।
1445 साल पहले ये मस्जिद जो है ये बाहर होती थी, आबादी से बाहर होती थी, लेकिन अब ये बिल्कुल मस्जिद के साथ ही है क्योंकि एक्सपेंशन हो रही है धड़ाधड़। चारों तरफ होटल्स बन गए हैं। एक तरफ जन्नतुल बकी कब्रिस्तान है, उस साइड पर होटल नहीं है, बाकी तीनों साइड्स पर ये आप देख रहे हैं 4 स्टार 5 स्टार होटल्स की भरमार है। और ये हम बस पहुंचने वाले हैं जी मस्जिद गमामा। पहले मेन गेट से एंटर होते हैं, देखते हैं खुला भी है कि नहीं। हाँ, गेट खुला नज़र आ रहा है यहाँ से। ये ले जी दोस्तों, हम पहुँच गए हैं मस्जिद अल गमामा। मस्जिद अल गमामा, इसके अंदर चलते हैं। ये मस्जिद के अंदरूनी मनाजिर, ये औरतों के लिए सेक्शन है अलग, और ये मर्द हज़रात यहाँ पर नमाज अदा कर रहे हैं। हमारे आका सरवर आलम रहमत दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर नमाज इस्तिस्का अदा की थी। अल्लाह ताला आप सबको ये ज़ियारत नसीब फरमाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह कुछ दिन और क़याम है मेरा, तो कोशिश करूँगा मज़ीद जो ज़ियारतें हैं वो भी देखूँ और आपके साथ भी शेयर करूँ। मदीना मुनव्वरा मस्जिद गमामा से अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।